अगर विराट कोहली फिर से इंडिया टीम में टी20 खेलने वापस आ जाए तो हैरान मत होना, क्योंकि 37 साल की उम्र में जिस तरह से आईपीएल में डोमिनेट कर रहे हैं, लगता नहीं है कि इस बंदे ने 2 साल पहले टी20 फॉर्मेट से रिटायरमेंट लिया हो। दो बैक टू बैक डक पर आउट होने पर भी ये बंदा ऑरेंज कैप की रेस में टॉप 5 में है। जितने रन विराट कोहली के रन चेज में है, उतने रन तो कितने प्लेयर्स के पूरे आईपीएल करियर में नहीं होते। आईपीएल हिस्ट्री में सबसे ज्यादा सेंचुरी मारने का रिकॉर्ड भी विराट कोहली के नाम है। जब भी विराट कोहली रन चेज करने आते हैं तो सामने वाली टीम का कप्तान मैच जीतने की उम्मीद ही छोड़ देता है। आपको क्या लगता है, विराट कोहली आईपीएल में 10,000 रन बना पाएंगे? कमेंट में